अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। के हाल चाल, उम्मीद है सब ठीक होंगे। मैं और हमला आए हुए थे बाइक की वो सर्विस करवाने के लिए। वो बहुत ही गंदी हुई पड़ी थी और कर रहे हैं वो सर्विस। ये भाई लोग इसे चंगी तरह मांझ रहे हैं। हमने धुलवा ली है बाइक। अब हम जा रहे हैं फार्म हाउस में। वहाँ पे कुछ बर्ड्स न्यू भी आए हैं, वो भी आपको दिखाते हैं। हम जा रहे हैं हवेली में। हमारे लाहौर रोड की सड़क इसे भूख बहुत लगती है, जगह जगह पे ये खाता है। अभी ये दरसा ले रहा है, साहब दरसा खा रहे हैं, मुंह इसने बड़ा कर लिया। हम आ गए हैं बाईपास पे गोल चक्कर पे। हम कॉलोनी के अंदर एंटर हो गए हैं, तो अब हम चले अंदर, फिर आपको खावांगे। मेरी उर्दू बहुत ही प्यारी है, मानुल्लाह बहुत अच्छी प्यारी है मेरी उर्दू कसम से। ये न्यू आए हैं मोर। ये चीज़ें लेके आए हैं। ये हम आए तो आपसे भाग ही रहे हैं। ये हैं चकोरे और ये हैं तुर्किश मुर्गियाँ। ये मोर थे। ये हमारा बकरी है। ये हमारा अच्छा हिरन है, डीर का बच्चा है, डीर का। और ये हमने लाए हैं, ये मुर्गी और मुर्गा है। ये सहराबी मुर्गी और मुर्गा है। एक ये है। ये है हमारा शेरू, ये बहुत ही प्यारा है। स्टानियाँ करते हो, स्टानियाँ करते हो। पानी पिछों बंद किया उन्होंने। चकोरे ये हैं तुर्किश मुर्गियाँ। ये है हमारे मुल्क की मुर्गियाँ। ये है हमारी क्यूट सी प्यारी सी हिरन। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा माहौल बना हुआ है और मुख्तलिफ किस्म के जानवर है। वो बता रहे हैं भाई कि ये जो कांची हैं, जो लंबे लंबे कांची और सहराबी मुर्गे हैं, मुर्गी मुर्गा है। और मोर आए हैं न्यू। कांची मैनू की बताओ भाई दस। लो जी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है। हर माशाल्लाह सारे जानवर हैं माशाल्लाह। आज का हमारा व्लॉग हुआ ख़त्म, क्योंकि आगे हमारे पास टाइम ही इतना है, क्योंकि शादी के लिए हम तैयारियां कर रहे हैं सिस्टर की, और मैंने शॉपिंग भी करने जानी है। तो मैं आया था फार्म हाउस में, मैंने आपको दिखाया है ये मुख्तलिफ जो न्यू बर्ड्स आए वगैरह। और आप अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन को दबाएं। तब के लिए अल्लाह हाफिज़।